दोस्तों ये है 18 चक्कों वाली एटीवी जो कि कहीं भी चल सकती है। 18 चक्का कहने से हमें सिर्फ ट्रकों का ख़्याल आता है, लेकिन ये एक ऐसा व्हीकल है जिसे फ़िनलैंड की एक कंपनी द्वारा बनाया गया है और इसका सस्पेंशन इस तरह से बनाया गया है कि ये चट्टानों पर, नदी के किनारे कहीं भी चल सकती है और जो राइडर है उसको झटका भी नहीं लगेगा। ये अनोखा इन्वेंशन फ़िनलैंड की एक कंपनी द्वारा किया गया है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।